मेरे फ्रंट से डॉग है, काफ़ी दूर है मुझे से, तो ये मुझे भौंक रहा है। चलते हैं इसकी तरफ, ज़रा क्या करता है। स्टिल जी भौंक रहा है। भौंक ही जा रहा है, डर लग रहा है। चलें अप्रोच करते हैं इसको। अप्रोच करते हैं और ये देखते हैं कि क्या करेगा ये। भागेगा या मुझे भगाएगा, किधर गया जी? ये काफ़ी करीब पहुँचने वो में ये भी एक इंटरेस्टिंग है ना। मैं नहीं डर रहा, वो भी नहीं डर रहा। देखते हैं क्या होता है, क्या होता है, देखते हैं क्या होता है। हाँ जी, सुनाएं कैसे हैं? ये जी मैं बहुत बिल्कुल करीब आ गया हूँ जिसके। कुत्ती है, फीमेल है। हाँ, देखें स्माइल कर रही है कि पहचान रही है। देखें ऐसे लगा है कि ये अपना कोई नहीं है, स्टिल भौंकी जा रही है। तो इसका मुझे दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट फिर किसी वीडियो में मिलेंगे। फेमर ये देखें जी, जूमिंग बर्ड्स और पीछे बैकग्राउंड चेक कीजिएगा यार, ब्यूटीफुल।